हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। जितने भी स्टूडेंट बीएससी नर्सिंग, जेएनएम, एएनएम, पैरामेडिकल, रेडियोग्राफी जैसे कोर्स किए हैं उनके लिए एम्स की तरफ से एक वैकेंसी आई है, एमसीआरई ग्रुप बी, ग्रुप सी। इसमें दो ग्रुप है। ग्रुप बी में मेडिकल लाइन से है और ग्रुप सी में बात करें तो कारपेंटर, इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, ड्राइवर, इन सब के लिए है। इसमें जो टोटल पोस्ट है 1484 है। इस फॉर्म का स्टार्टिंग डेट 13 जून से फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। वहीं लास्ट डेट 3 जुलाई तक है। इसमें जो टोटल फीस लगने वाले हैं आपको ओबीसी जनरल वालों के 3000। वहीं बात करें एससी एसटी के लिए तो 2400 लगने वाले हैं। इस फॉर्म को कैसे फिलअप करना है स्टेप बाय स्टेप आगे आपको सिस्टम में बताएंगे। अगर इस चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। तो फॉर्म कैसे भरना आगे सिस्टम बताते हैं, स्किप करके बिल्कुल ना देखिएगा इस वीडियो को, क्योंकि फॉर्म में गलती होने का चांस ज़्यादा है। तो चलिए अपने सिस्टम पर, वहाँ पे आपको नोटिस प्लस फॉर्म दोनों करके समझाते हैं। एम्स के होम पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे रिक्वायरमेंट पे क्लिक कीजिएगा, नीचे स्क्रॉल करके आना है, कॉमन रिक्वायरमेंट एग्जामिनेशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे लाइव एडवर्टाइजमेंट है, व्यू डिटेल्स पे क्लिक करना है। एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपका इसमें शॉर्ट नोटिस आपको मैं पढ़ के बता देता हूँ, समझा देता हूँ। CRE कॉमन रिक्वायरमेंट एग्जामिनेशन, यहाँ पे 3 जुलाई 2026 अप टू 5 PM तक इसका लास्ट डेट है, क्लोजिंग डेट है इस फॉर्म का। स्टार्टिंग डेट आपका 13/6/2026 स्टार्टिंग है। लास्ट डेट क्लोजिंग डेट 3/7/2026 तक है। डेट ऑफ CBT 25 और 27 जुलाई को आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एग्जाम होगा। और डेट ऑफ स्किल टेस्ट आपको बताया जाएगा, नोटिस दिया जाएगा। अब आते हैं नीचे स्क्रॉल करके, यहाँ पे एम्स का टोटल 32 हॉस्पिटल इसी पार्टिसिपेट ले रहे हैं। 32 हॉस्पिटल में वैकेंसी निकली है। टोटल 32 हॉस्पिटल इस वैकेंसी में पार्टिसिपेट ले रहे हैं। अब बात करते हैं, कैंडिडेट मस्ट इंश्योर द इमेज ऑफ फोटो सिग्नेचर एंड थंब इंस्पिरेशन। कैंडिडेट जितने भी कैंडिडेट हैं अपलोड करना है फोटो सिग्नेचर, थंब इंस्पिरेशन शुड बी एज पर इंस्ट्रक्शन ही अपलोड करना है। कैसे अपलोड करना है आगे मैं फॉर्म में बताऊंगा। जब फॉर्म फिलअप करूंगा वहां पे आपको एक एक करके समझा दूंगा कि सिग्नेचर, थंब और फोटो कैसे अपलोड करना है इसमें। उसके बाद है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। एक्सपीरियंस अगर काम किए हैं तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना है। सर्टिफिकेट फ्रॉम HOD, हेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन और डिपार्टमेंटल इंटायर एक्सपीरियंस क्लेम क्लियरली मेंटेन ड्यूरिंग एम्प्लॉयमेंट डेट। आप इसमें जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दीजिएगा उसमें क्लियरली मेंशन होना चाहिए कि आप ज्वाइनिंग कब किए, छोड़े कब, या फिर अभी कर रहे हैं तो उसका भी यहाँ पे पूरा डिटेल एक्सपीरियंस में देना होगा। आप अगर NOC देते हैं, जो एम्प्लॉय अभी काम कर रहे हैं गवर्नमेंट एज ए सेमी गवर्नमेंट जो भी है, उनको भी अपना NOC दे सकते हैं। उसके बाद एज रिलैक्सेशन की, SC ST को 5 साल एज छूट मिलेगा। वहीं बात करें OBC के तो 3 साल मिलने वाला है। और जो विकलांग कैटेगरी से आते हैं उनको 10 साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस, 10 साल का एज छूट मिलेगा। उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट सिविलियन एम्प्लॉयज़, जो सिविल सर्विस हैं अप टू 40 साल, 40 ईयर तक भर सकते हैं, एज 40 तक। वहीं गवर्नमेंट सिविलियन एम्प्लॉय OBC 43 साल तक। यहाँ पे कई सारे ग्रुप है, उन सब में अलग अलग है, बहुत बड़ा नोटिफिकेशन, तो मैं आपको मोटा मोटी आपको समझा दे रहा हूँ जो मेन पार्ट्स है। वहीं बात करें OBC NCL की, NCL जो सर्टिफिकेट है आपको 1 अप्रैल 2026 से लेके फॉर्म के लास्ट डेट 3 जुलाई के बीच का होना चाहिए। अगर नहीं है, पहले का है तो आपको वो भी अपलोड कर सकते हैं, प्लस आपको न्यू अप्लाई एक करवा लेना है OBC। उस दोनों को अपलोड साथ में एक PDF बना के अपलोड करना होगा। न्यू प्लस प्रीवियस, न्यू का रिसीविंग रहेगा और प्रीवियस का ओरिजिनल जो आप OBC बनाए हैं वो दोनों को साथ में अटैच करके यहाँ पे अपलोड करना होगा आपको, तभी मान्य होगा। वहीं बात करें EWS सर्टिफिकेट की तो उन लोग को भी 1 अप्रैल 2026 से 3 जुलाई 2026 के बीच का ही
अपलोड करना है। करेंट फाइनेंशियल ईयर 2026-27 फाइनेंशियल ईयर का आपको EWS यहाँ पे अपलोड करना है। ये रही बेसिक जानकारी जो मैं आपको दे दिया। अब चलते हैं फॉर्म में कि कैसे फॉर्म को फिलअप किया जाए। वहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ की जानकारी वहाँ पे डिटेल्स में आपको मिलेगी। क्रिएट ए न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर कन्फर्म में दोबारा अपना मोबाइल नंबर फिलअप कर लेना है। उसके बाद ईमेल आईडी फिलअप कर लेंगे, कन्फर्म ईमेल आईडी फिलअप कर लेना है। गेट OTP पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पर एक OTP आएगा 6 डिजिट का। उसके बाद वेरीफाई कर लेना है। यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन का पहला चरण होगा। उसके बाद वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा वेरिफिकेशन थ्रू डिजी लॉकर, तो ये आपको डिजी लॉकर के अकाउंट पे ले जाएगा। यहाँ पे एक छोटा नोटिस है तो आप पढ़ लीजिएगा। वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा, मेहनत बहुत ज़्यादा लगता है वीडियो बनाने में, तो आप कृपया सपोर्ट कीजिएगा। वेरिफिकेशन थ्रू डिजी लॉकर पे क्लिक करना है। यहाँ पे वेरीफाई योर आइडेंटिटी विथ डिजी लॉकर, यहाँ पे 4 स्टेप है। साइन इन करेंगे, लॉग इन करना है, दूसरे में OTP आएगा, तीसरे में आपको कंसेंट करना है और चौथे में क्लिक करके स्टार्ट वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अपना आधार नंबर 12 डिजिट का जो है कि फिलअप करेंगे। उसके बाद नीचे क्लिक करना है ओके पे। उसके बाद यहाँ पे जो आधार कार्ड से लिंक है मोबाइल ऐप का, उस पर आप 6 डिजिट का OTP क्या होगा वेरिफिकेशन कोड यहाँ फिलअप करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका अगर डिजी लॉकर पहले से अकाउंट है तो यहाँ पे डिजी लॉकर का जो पिन आपने बनाया होगा ये पिन यहाँ पे फिलअप कर लेंगे, और नहीं मालूम है तो फॉरवर्ड पिन करके आप एक नया पिन जनरेट कर लीजिएगा। उस पिन को यहाँ पे फिलअप करके नेक्स्ट कर देना, डन कर देना। उसके बाद यहाँ पे कई सारे ऑप्शन, आधार, ड्राइविंग लाइसेंस, पैन, आप आधार पे टिक करिएगा, सामने आधार के सामने टिक कीजिएगा, नीचे स्क्रॉल करके आइएगा। यहाँ पे अलाउ पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ परमिशन दे रहे हैं कि आधार कार्ड से मेरा डाटा डिजी लॉकर फेच करें। यहाँ पे आपको आधार कार्ड से जो भी डाटा यहाँ पे शो करेगा, एज पर आधार, एज पर 10th क्लास डिटेल्स, री इंटर डिटेल्स। आप चाहे तो 10th डिटेल्स में आप करेक्शन कर सकते हैं। अगर कुछ गलती है तो आधार कार्ड में यहाँ पे अपने खुद से फिलअप कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। तो आपको रीटाइप कर लेना है अपना नाम, जो भी अगर सही है तो छोड़ दीजिएगा, नहीं तो रीटाइप कर दीजिएगा। मेल फीमेल जो भी है आप यहाँ पे अपना सेलेक्ट कर लेना है। तीनों में तीनों सेम ही है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ एज पर आधार यहाँ पे शो करेगा। दोनों पर अगर आधार कार्ड में गलत है तो दोनों में सही आप अपने से करेक्शन कर लीजिएगा। अगर मैरिड है तो मैरिड चूज़ कर लेना है, अगर अनमैरिड है तो अनमैरिड, दोनों में कंफर्म कर लेना है अपना। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा क्रिएट योर पासवर्ड। उसके बाद अपना पासवर्ड बना लेना है। यहाँ पे दोनों में सेम पासवर्ड रख लेंगे, कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, स्पेशल चैप्टर और नंबर, ये सारे मिक्स करके एक पासवर्ड बना लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक अपना रजिस्ट्रेशन शो करेगा, जो आप फॉर्म फिलअप किए हैं यहाँ पे शो करेगा, आप मिला लीजिएगा, सब सही है। उसके बाद सबमिट डिटेल्स पे क्लिक करना है। आपका रजिस्ट्रेशन सबमिट हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद प्रिंट पर क्लिक करके आप अपना प्रिंट अपने पास सेफ रख लीजिएगा। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे कैटेगरी चूज करना है कि कौन सी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। अगर OBC है तो OBC का कब आपका बना है वो देना है, किस डेट में बना। अगर 1 अप्रैल 2026 से लेके अभी तक अगर बना है तो यहाँ पे डेट डाल दीजिएगा। अगर नहीं बना है तो यहाँ पे टिक कीजिएगा कि मेरा पहले का OBC है, तो आपको बताना है कि कब का OBC यहाँ पे बना, उसका डेट यहाँ पे फिलअप करना है कि कब का OBC बना है आपका। प्लस में सेलेक्ट इशू डेट ऑफ एलॉजमेंट, इसमें डेट ये बताना है कि आप जो न्यू अप्लाई किए हैं उसका डेट डालना, कि आपका जो बना है उसका। जो न्यू अप्लाई किए अभी बना नहीं उसका डेट यहाँ पे फिलअप कर लीजिएगा। उसके बाद दोनों को PDF एक बना के यहाँ पे अपलोड कर लेना है। नेशनलिटी चूज कर लेंगे, मेरे पास OBC है तो इसलिए मैं यहाँ पे अनटिक कर देता हूँ। इसके बाद नेशनलिटी चूज कर लेंगे। स्टेट, डोमिसाइल अपना कहाँ से OBC बना है, डोमिसाइल। उसके बाद ID प्रूफ, आप कई सारे प्रूफ है, वोटर, पैन, ड्राइविंग लाइसेंस, आधार, पासपोर्ट, जो भी है आप एक सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके अनुसार से
अगर नंबर यहाँ पे फिलअप कर लीजिएगा, आधार नंबर। डू हैव एक्सपीरियंस, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो यस कीजिएगा, उसका डिटेल फिलअप कीजिएगा। नो है तो नो कर दीजिएगा। और ये लोग गवर्नमेंट सर्विस है तो यस करके डिटेल बताइएगा, अदरवाइज नो रहने दीजिएगा। आप वही एम्प्लॉय पार्टिसिपेटिंग एम्स में काम करते हो तो यस कीजिएगा, अदरवाइज नो रहने दीजिएगा। यहाँ पे सब नो करके मैरिड हैं। और इस सर्विस कलर इन द लास्ट ईयर ऑफ कलर सर्विस आर्म फोर्स, अगर आर्मी में काम किए हैं तो यस बताइएगा, उनको डिटेल्स बताना है, नहीं तो नो करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे परमानेंट एड्रेस है, आप यहाँ पे अपना एड्रेस फिलअप कर लेना है, स्टेट, सिटी, पिन कोड, एड्रेस, फुल डिटेल्स। अगर एड्रेस पोस्टल एड्रेस जो डाक का एड्रेस है दोनों सेम है तो क्लिक कर देंगे बीच वाले, क्लिक हियर टू पोस्टल एड्रेस इफ़ यू आर सेम। अगर दोनों सेम है परमानेंट एड्रेस और पोस्टल एड्रेस तो यहाँ पे क्लिक करके सेव है, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। कंफर्म पे क्लिक करना है। उसके बाद आता है एजुकेशन डिटेल्स फिलअप करने के लिए। अब नेक्स्ट स्टेप है हमारा क्वालिफिकेशन डिटेल्स फिलअप करने का। तो सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे नेम ऑफ डिग्री एंड बोर्ड, कौन सा डिग्री है, 10th, तो यहाँ पे 10th लिख लेंगे, पहले 10th का लिखेंगे। उसके बाद स्टेप बाय स्टेप 12th, फिर ग्रेजुएशन या फिर जो भी आपके पास कोर्स है उसका डिटेल यहाँ पे फिलअप करेंगे स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद ऑल लिख देंगे, सब्जेक्ट डिसिप्लिन में ऑल लिख देना है, 10th में कोई पर्सनल सब्जेक्ट नहीं होता। उसके बाद यूनिवर्सिटी बोर्ड का नाम यहाँ लिख देंगे, कॉलेज का नाम लिख देंगे, पासिंग डेट, ऑप्टेन कितना परसेंटेज मार्क्स है। उसके बाद 10th का सर्टिफिकेट या मार्कशीट यहाँ पे जो भी है आपके पास वो अपलोड कर लेना है। एंड सेव एडेड क्वालिफिकेशन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे 10th का डिटेल सेव हो जाएगा। उसी तरह से आप नेक्स्ट 12th का यहाँ पे डिटेल यहाँ फिलअप कर लीजिएगा। डिग्री की 12th डिग्री, नेम ऑफ डिग्री में 12th लिख लीजिएगा। सब्जेक्ट में साइंस या PCM या PCB जो भी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आप यहाँ पे अपना मार्कशीट के अनुसार लिख लीजिएगा। उसके बाद बोर्ड चूज कर लेना है। उसके बाद कॉलेज का नाम जहाँ से आप 12th पास किए हैं। उसके बाद डेट ऑफ पासिंग एंड ऑप्टेन परसेंटेज, जितना परसेंट आया है आपका वो यहाँ पे फिलअप कर लेंगे और नीचे अपलोड कर लेना है 12th का मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट। उसके बाद सेव एंड ऐड क्वालिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो 12th का डिटेल ऐड हो जाएगा यहाँ पे। उसी तरह से नेक्स्ट हम अपना ग्रेजुएशन का फिलअप कर लेंगे, यहाँ पे ग्रेजुएशन लिख देना है, BSc या BA या जो भी कोर्स है आपका वो लिख देंगे। सब्जेक्ट डिसिप्लिन फिलअप कर लेना, उसके तरह से सब और नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद अगर एक्सपीरियंस है आपका, एक्सपीरियंस डिटेल तो यस कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको किस कंपनी में काम किए हैं, किस ऑर्गेनाइजेशन में काम किया वो बताना है, कौन सा पोजीशन होल्ड करते हैं आप, कौन से पोजीशन वहाँ पे था वो बताना है। एम्प्लॉयमेंट टाइप किस टाइप के आप रेगुलर हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है या फिर टेम्पोररी है वो आपको इस यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। डेट कब ज्वाइन किए हैं वो यहाँ पे बताना है। करंट अगर वर्किंग है तो यहाँ पे छोड़ देना है, अगर नहीं है तो नो कर दीजिएगा। नो कीजिएगा तो यहाँ पे आपको डेट बताना पड़ेगा कि आप कब तक काम किए हैं, और नहीं तो सेलेक्ट पर छोड़ दीजिएगा तो आपको यहाँ पे बताना है कि डे कितने दिन काम किए हैं टोटल। एज एक्सेप्ट आपको लेंथ बताना, सर्विस ऑफ लेंथ है। उसके बाद नेचर ऑफ ड्यूटीज़, आप कौन कौन सा ड्यूटी करते हैं वो बताना है। यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, अगर नहीं है तो सिंपली नो कर पे क्लिक करके सेव और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, कंफर्म पे क्लिक करना है। प्रेफरेंस स्टेट, आप किस स्टेट में आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। एग्जामिनेशन पहला, दूसरा सेलेक्ट कर लेते हैं, दूसरा स्टेट, यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करना है ना कि डिस्ट्रिक्ट, स्टेट सेलेक्ट करना है तो स्टेट, दूसरा, तीसरा उसी तरह से सेलेक्ट कर लीजिएगा। अपने नियर बाय जो आपको स्टेट आता हो वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। लास्ट में एनीवेयर इन इंडिया सेलेक्ट करके सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आता है अपलोड प्रोफाइल फ़ोटो, सिग्नेचर एंड थंब इम्प्रेशन। अब पहला बात करते हैं फ़ोटो का। फ़ोटो किस तरह से आपको अपलोड करना है। फ़ोटो मस्ट बी पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफ विदाउट बॉर्डर एंड क्लियरली शोइंग द फेस। मतलब आपका जब फोटो अपलोड कर रहे हैं उसमें बॉर्डर नहीं होना चाहिए, जो किनारे से ब्लैक कलर का बॉर्डर मारा होता है वो नहीं होना चाहिए, प्लस में जो फेस है सामने एकदम दोनों कान दिखना चाहिए एक तरह से। दूसरा, फोटो मस्ट बी रिसेंटली 6 महीने का अंदर का फोटो होना चाहिए।
फोटो का डायमेंशन होगा 3.5 गुने 4.5, 3.5 विथ होगा, हाइट 4.5 होगा। फोटो मस्ट बी क्लिक ऑन कलर विथ, जो फोटो यहाँ पे अपलोड कीजिएगा उसका कलर फोटो होगा, प्लस में बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, प्रॉपरली बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए। चौथा है जो एक ड्रॉ बॉक्स ड्रॉ कीजिएगा 3.5 गुने 4.5 का, एक A4 साइज पेपर में, वाइट पेपर पर ड्रॉ कर लेना 3.5 और 4.5 सेंटीमीटर का, उसमें आप फोटो पेस्ट कर लीजिएगा, तब स्कैन करना है आपको। और जो भी स्कैन कीजिएगा मात्र 4.5 3.5 जो फोटो सिर्फ वही स्कैन करना है, ना कि पूरा पेज स्कैन करके आपको फोटो अपलोड करना है, जिस फोटो अपलोड करेंगे ना कि पेज टोटल, इस बात का ध्यान रखिएगा, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है। उसके बाद आपको आता है सिग्नेचर का, नेक्स्ट स्टेप है सिग्नेचर कैसे अपलोड करना। ये रहा फोटो के बाद, ध्यान रखिएगा बैकग्राउंड वाइट रखिएगा, जो फोटो का साइज होगा 3.5 गुने 4.5 रखिएगा, बॉर्डर नहीं रहना चाहिए फोटो में, जिस चारों बगल से बॉर्डर रहता है वो फोटो में नहीं दीजिएगा, फोटो 6 महीने के अंदर का होना चाहिए, नहीं तो फॉर्म रिजेक्ट होने का ज़्यादा चांस रहता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके बाद आता है सिग्नेचर अपलोड का। सिग्नेचर किस प्रकार से आपको यहाँ पे अपलोड करना है, एक बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे 6 सेंटीमीटर गुना 3 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर चौड़ा 3 सेंटीमीटर लंबा, एक बॉक्स ड्रॉ करेंगे वाइट पेपर पर A4 साइज शीट पर, उसमें स्टिक टाइप ब्लैक या ब्लू पेन से उसमें आपको सिग्नेचर करना है, उस बॉक्स के अंदर ही करना है। कुछ लिखा है कि इस टाइप का नहीं करना है, सिग्नेचर कंटिन्यू इनिशिएट ओनली, सिग्नेचर जो आपसे पहला अक्षर जो नाम है वो सिर्फ नहीं करना है, पूरा सिग्नेचर करना है यहाँ पे। दूसरा है कैपिटल लेटर में सिग्नेचर नहीं करना है। तीसरा है सिग्नेचर विथ ओवर राइटिंग, सिग्नेचर आपको ओवर राइटिंग में नहीं करना है। ये 3 है कंडीशन है जो कि बिल्कुल नहीं करना है। उसके बाद सिग्नेचर मस्ट बी साइन बाई अप्लीकेंट, एप्लीकेशन जो है एप्लीकेशन के द्वारा जो आवेदन करता है उसी के द्वारा साइन किया होना चाहिए, ना कि किसी कोई और अदर पर्सन साइन करे। स्कैन करेंगे जो बॉक्स है, बॉक्स में साइन किया उसको स्कैन करना, ना कि आपको A4 साइज शीट को स्कैन करना है। बॉक्स को स्कैन करें सिग्नेचर को एंड स्कैन करके आपको यहाँ पे अपना सिग्नेचर अपलोड करना है। उसके बाद आता है थंब इंप्रेशन का, आपको लेफ्ट हैंड थंब बाएं हाथ का अंगूठा यहाँ पे अपलोड करना है 3 गुने 4, 4 सेंटीमीटर विथ और 3 सेंटीमीटर हाइट रहेगा। वाइट पेपर पे, वाइट शीट पे करना है आपको। एक बॉक्स बना लीजिएगा 3x4 का, उसी के बीच में आपको बाएं हाथ का अंगूठा थंब देना है। उसके बाद थंब प्रिंट शुड बी क्लियरली, जो आप थंब दे रहे हैं वो क्लियरली आपको लाइनिंग दिखना चाहिए, जो थंब का लाइनिंग होता है, इंप्रेशन होता है, वो दिखना चाहिए, नहीं तो आपका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट हो जा सकता है। इस बात का ध्यान रखिएगा। तो हल्का थंब दीजिएगा, नहीं कि यहाँ पे साफ लिखा कि डू नॉट प्रेस मोर हार्ड, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, हल्का प्रेस करना है ताकि आपको विजुअली दिखाई दे कि आपका लाइनिंग। ये तीनों चीज़ अपलोड कर लेंगे। उसके बाद अपना सर्टिफिकेट है सबसे पहले, उसके बाद सर्टिफिकेट, यहाँ पे सर्टिफिकेट अपलोड करना है, जो भी आप डॉक्यूमेंट दे रहे हैं 10, 12 ग्रेजुएशन, यहाँ पे फाइनली NOC, यहाँ पे सर्टिफिकेट में आपका NOC, वो तो पहले अपलोड कर चुके हैं, सॉरी वो अपलोड कर चुके हैं, यहाँ पे आपको NOC अपलोड करना है। अपलोड नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, आप कहीं जॉब कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे NOC अपलोड करना, नहीं कर रहे हैं तो इस चीज़ को आप छोड़ सकते हैं, कर रहे हैं तो यहाँ पे अपना उसका डॉक्यूमेंट प्रूफ देना है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। और वीडियो जानकारी भरी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा। चैनल पहली बार है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। उसके बाद स्टूडेंट पेमेंट है, यहाँ पे आप छठा स्टेप है, लास्ट स्टेप पेमेंट करने का, तो आप अपना यहाँ पे पेमेंट कर लीजिएगा। जनरल OBC आते होंगे 3000 पेमेंट लगेगा। वही बात करें SC ST की तो आपका 2400 पेमेंट लगेगा, तो पेमेंट कर लेना। उसके बाद फाइनली सबमिट हो जाएगा आपका ये एप्लीकेशन। जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।